यू मस्ट नो दिस वेबसाइट, ये आपका बहुत टाइम सेव करने वाली है। तो कई बार हमें ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट्स की जरूरत पड़ती है, बट हमें पता ही नहीं होता कि यूट्यूब में उन्हें क्या लिख के सर्च करें। बैगन। सो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। जस्ट गो टू दिस वेबसाइट myinstants.com और यहाँ पर आपको लगभग सारे ही साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। एक अच्छी बात यह है कि इंडिया में ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट्स का यहाँ पर एक अलग ही कैटेगरी बनी हुई है। सिंपली क्लिक हियर टू लिसन और फिर डाउनलोड कर लो, दैट्स इट। इवन यहाँ पर और भी कैटेगरीज बनी हुई है, जैसे कि अगर आपको मूवीज के साउंड इफेक्ट चाहिए, म्यूजिक के, स्पोर्ट्स के, टेलीविजन के, सब यहाँ मिल जाएंगे। इवन यू कैन सर्च साउंड इफेक्ट, जैसे मुझे सिनेमैटिक राइजर चाहिए और ये यहाँ पर आ गया एंड सिंपली इसे डाउनलोड कर लो। सो अब से आपको साउंड इफेक्ट यूट्यूब में नहीं ढूंढना पड़ेगा। सो सेव दिस वीडियो और अपने सारे दोस्तों को शेयर कर देना और ऐसी काम की वीडियोस देखते रहने के लिए फॉलो टेक बिलीवर्स।